इस छोटे शेर के पीछे कुछ जंगली शिकारी लगते हैं। वो उनसे बचने के लिए इस पेड़ पर कबूतरी के घोंसले में पनाह लेता है। कबूतरी दिल की साफ होती है, वो शेर को छुपा देती है, लेकिन शिकारियों को कबूतर पर शक हो जाता है। कुछ देर बाद जब कबूतरी शेर के खाने के लिए कुछ लाने जा रही थी, तभी हरामी शिकारी उसे एक जाल में फंसा देते हैं। शेर ऊपर से बैठकर सब देख लेता है और वो एक लाल अंडा खा लेता है, जिससे उसे ताकत मिल जाती है और एक ही दहाड़ में वो एक बड़ा जवान शेर बन जाता है और इसी तरह वो अपनी दोस्त कबूतरी को बचा लेता है। लेकिन फिर भी किसी ने एक लाइक और सब्सक्राइब